क्या ये महज इत्तेफाक है कि 37% भूतों की कहानियां किसी पुरानी भूली बसरी चीज से शुरू होती हैं? आइए, आज मैं आपको एक ऐसी कहानी सुनाता हूं जो आपकी रूह तक को झंझोड़ कर रख देगी। एक पुराना टाइपराइटर धूल की मोटी तह में लिपटा हुआ बैठा था। एक दिन एक नौजवान लिखारी की नजर उस पर पड़ी। उसने उसे साफ करके इस्तेमाल करने का फैसला किया, लेकिन जैसे ही उसने टाइप करना शुरू किया, चाबियां खुद ब खुद चलने लगे। खौफ से उसके होश उड़ गए। वो भाग निकला। रही के ब्रेटना जेन तो खुद से सा क्या रही। याद रखें, कुछ चीजें जू की तू रहने में ही भलाई है। ब्रेक टाइम को ही पौना इसे।